मैं उस व्यक्ति को ही सन्यासी कहता हूं जो जानता है कि अकेला मैं आया हूं, अकेला मैं जाऊंगा और अकेला मैं हूं। इसका यह मतलब नहीं है कि तुम भागो हिमालय की किसी गुफा में बैठ जाओ। अकेले होने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं, तुम जहां हो वहीं अकेले हो। जो आदमी कहता है कि संसार छोड़ के मैं हिमालय जाऊंगा क्योंकि मैं तो अकेला हूं, उसको अभी शक कायम कि संसार में रहेगा तो अकेला नहीं, हिमालय पर रहेगा तो अकेला।